आओ देखते हैं दुनिया के पास सबसे डेंजरस बर्ड। और लास्ट वाला तो इंसान से भी बड़ा है, तो उसे मिस मत करना। नंबर 5 पर है ऑस्ट्रिच यानी ऊंट पक्षी। ये पक्षी उड़ नहीं सकता, लेकिन खतरा महसूस होते ही ये बहुत ज्यादा डेंजरस हो जाती है। नेक्स्ट नंबर 4 पर है ईगल, वो भी दुनिया का सबसे डेंजरस हार्पी ईगल। नेक्स्ट नंबर 3 पर है दुनिया का सबसे खतरनाक ग्रेट हॉर्नेट आउल। उसके साथ इस आउल का आंख येलो कलर का दिखता है। नेक्स्ट नंबर 2 पर है पिटोई, ये है दुनिया का सबसे जहरीला डेंजरस पक्षी। नेक्स्ट नंबर 1 पर है कैसोवारी, ये अपना सींग और पंजे से अपने शिकार को मौत की नींद सुला देती है और हाइट में एक इंसान के बराबर होती है। इसी वजह से ये पक्षी दुनिया के सबसे डेंजरस पक्षियों के लिस्ट में नंबर 1 पर बैठे हैं। इस बात में एक सब्सक्राइब कर देना।